इसके अंदर हमने कुछ चीज़ें चेक की है जिसकी मैं जानकारी देना चाहूँगा। सर्विस मैनुअल की सहायता से हम ये समझने का प्रयास करेंगे दिक्कत कहाँ पर थी। कुछ महत्वपूर्ण सप्लाई की हम चर्चा करें तो इसके जो आउटपुट ड्राइव पर थोड़ा ध्यान दीजिए। आज हम बनाने जा रहे हैं डनन का एम्पलीफायर, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं AVR-1306। ये पीस जिन हमारे मित्र का है, उनका कहना है कि इस पीस को मेरे वीडियोस देख देख कर सभी पीसीबीज को उन्होंने खोला, साफ़ किया और रिफिट किया और ये चालू हो गया था और कुछ दिन चला भी। उसके बाद ये नो साउंड में हो गया है और इस बोर्ड की चमक इस बात की गवाह है कि हमारे मित्र सच कह रहे हैं। उन्होंने काफ़ी मेहनत किया है, साफ़ किया है, क्लीनिंग की है, दिख रहा है वो। चलिए हम देखते हैं कि नो साउंड में क्यों है। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने इसको पूरी तरीके से उलट पुलट कर रखा है और बाकी सब तो ठीक ठाक है। कुछ ट्रैक्स ऐसा देखकर लग रहा है कोई जानकार आदमी पहले काम किया होगा शायद। यहाँ पर ट्रैक को काटा गया है। यहाँ से चौथा नंबर पिन 1 2 3 4 और क्यों काटा गया है इस पर हम थोड़ा सा ध्यान देंगे। और हमने देखा था जब भी पीसीबी सीधा सीधा था, फिटिंग थी इसकी, तो वहाँ पर एक डायोड का इस्तेमाल किया गया है। क्या है वो, उसको हम थोड़ा समझेंगे और क्यों है ऐसा, क्यों किया गया है। और इसके नीचे जो साइड में पीसीबी है जो एक दूसरे के बोर्ड को कनेक्ट करता है, यहाँ पर भी काफ़ी ट्रैक सरा हुआ होगा शायद, इस वजह से किया गया है। चलिए देखते हैं। यहाँ पर जो ये ट्रैक कटा हुआ है, ये ट्रैक है प्रोटेक्शन से संबंधित। पिन नंबर 4 और जिन हमारे मित्र का है उनसे हमने इस पर चर्चा की है, तो उन्होंने कहा कि ये पहले से ही कटा हुआ था। सेकंड जो हम ध्यान देंगे वो इस बात पर कि यहाँ पर एक डायोड लगाया गया है जम्पर 218 से रेजिस्टेंस R212। क्या है ये, इस पर थोड़ा ध्यान देंगे। सबसे पहले यहाँ पर जो आप देख सकते हैं स्पीकर रिले AB, सेंटर रिले, सराउंड रिले, यहाँ पर A और B पर आप ध्यान दीजिएगा। अभी जो आपने रिले की आवाज़ सुनी वो है पावर रिले की, और यहाँ पर आप देखिए 12 वोल्ट है और B के ऊपर भी देखिए 12 वोल्ट है। जबकि सिस्टम ये कहता है कि जब भी हम यहाँ से स्पीकर AB सेलेक्ट करें तो उस हिसाब से ये ऑन या ऑफ होना चाहिए। दूसरा एक चीज़ और है, इसको मैं ऑफ़ करूँगा और ऑफ़ करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ।
यहाँ पर ये जो 3 आप देख रहे हो 4094 EN डाटा क्लॉक 3 लाइन है यहाँ पर। इसको ग्राउंड से जब हम चेक करते हैं तो इसमें क्या दिखा रहा है आप ध्यान दीजिए, 53 ओम्स। उसके बाद भी हम देखेंगे तो तीनों ही ट्रैक पे सेम है। चलिए देखते हैं क्या यहाँ पर जो स्पीकर AB रिले का जो सप्लाई आता है वो यहाँ पर सेलेक्टर IC लगी हुई है 2, एक जो म्यूटिंग के लिए काम करता है, दूसरा जो रिले के लिए काम करता है। तो इस पे हम थोड़ा सा ध्यान देंगे क्या दिक्कत है ये। अभी जो मैंने काम किया है उसकी जानकारी आपको दे दूं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एक पिन को ओपन करके रखा है, पिन नंबर 12, और ये जो है यहाँ पर जो स्पीकर B रिले लिखा है वहाँ पर आता है। अब हम सप्लाई पर ध्यान देंगे। ये फर्स्ट रिले पावर की ऑन हुई, अभी आपने सुना सेकंड रिले ऑन हुआ। ये है वो स्पीकर B। यहाँ पर सप्लाई कितनी है आप देख लीजिए, 5.3, और ये है स्पीकर B, यहाँ पर है 20 वोल्ट, 20 वोल्ट है यहाँ पर। ये दिक्कत दे रहा है, कहने का मतलब ये है कि जो B रिले लगा हुआ है यहाँ पर, यहाँ कुछ दिक्कत है जो कि सप्लाई को इस तरफ, चलिए देखते हैं क्या दिक्कत है ये। मैंने यहाँ से ट्रांजिस्टर को निकाला है, आप देख सकते हैं। अभी हम इसमें नया ट्रांजिस्टर फिट करेंगे। हमने ट्रांजिस्टर फिट कर दिया है नया, और सेकंड यहाँ पर जो हमने ओपन करके रखा था पिन नंबर 12 उसको रिसोल्डर कर दिया है। और ये पीस अभी मैं आपको चलाकर दिखाता हूँ। ये रिले की आवाज़ आई, ये पहले काम नहीं कर रहा था। चलिए इसको अभी हम फिट करेंगे, उसके बाद मधुर संगीत का आनंद लेंगे। के बीच मुकाबला मैंने उम्मीद रखी थी कि तगड़ा होगा, पर यहाँ तो यार बैंगलोर ने ना मजा किरकिरा कर दिया, मजा नहीं आया। जिस तरीके की बल्लेबाजी हुई, थोड़ी सी पिच जो थी ना, मुझे लगा स्टिकी पिच थी जहाँ पे बल्ले, पर जब फिल सॉल्ट खेल लगा ही नहीं कि कहीं स्टिकीनेस है। सेंटर्स बनाए थे जब इस पूरे गेम का था जब फिल रन आउट हुए, तब स्कोर था 60 पे। ऑल चैनल वर्किंग गुड है। अब हम इसे फिट करेंगे, रेडी फॉर डिलीवरी है ये। सर्विस मैनुअल की सहायता से हम ये समझने का प्रयास करेंगे दिक्कत कहाँ पर थी। ये है अपना स्पीकर AB रिले, जिसकी कनेक्टिविटी आती है पिन नंबर
12 और 13 पर, और हमने पिन नंबर 12 को ओपन किया था, और पिन नंबर 12 से जो बी चैनल बी का जो ट्रांजिस्टर है, जो रिले को ऑन करने के लिए काम करता है, वो ख़राब था, और उसकी वजह से ये सारी दिक्कतें आई हैं। एक तो स्पीकर भी ऑपरेट नहीं हो रहा था, सेकंड इसमें दिक्कत थी, वॉल्यूम फुल करने पे बहुत कम आवाज़ आती थी, कान लगाकर सुनना पड़ता था। और ये है वो ट्रांजिस्टर्स जो कि सभी रिले के लिए इस्तेमाल किया गया है। C107 हमने इसे रिप्लेस किया, और फाइनली सक्सेसफुली ये पीस ऑन हो चुका है। चलिए इसको अभी हम ऊपर का कवर लगाएंगे, रेडी फॉर डिलीवरी है ये। कुछ महत्वपूर्ण सप्लाई की हम चर्चा करें तो इसके जो आउटपुट ड्राइव पर थोड़ा ध्यान दीजिए, सब पे कॉमन है। ये इसका बेस +1 वोल्ट, और दूसरा जो है ये -1 वोल्ट, और जो इसकी सप्लाई इनपुट्स हैं -41, और जो प्लस है 41, इस पर आप ध्यान दें, सब पर कॉमन है। नॉर्मली जो आउटपुट होते हैं और उनका जो बेस ड्राइव होता है वो 0.500 के आसपास होता है, लेकिन इसमें 1 वोल्ट है, प्लस माइनस पूरी तरीके से फिट कर दिया है, रेडी फॉर डिलीवरी। जिन हमारे मित्र का है वो ले जा सकते हैं।